गुड आफ्टरनून, नमस्कार। आज के लेक्चर में हम समझेंगे हार्ट साउंड के बारे में। नॉर्मल हार्ट साउंड क्या होता है, एबनॉर्मल हार्ट साउंड आपके क्या क्या हैं। उसके बाद हम देखेंगे स्ट्रक्चर एंड फंक्शन ऑफ द ब्लड वेसल्स। आपकी जो ब्लड वेसल्स होती हैं, आर्टरीज हो गई, कैपिलरीज हो गई, वेन्स है, वेन्यूल्स हो गई, इनका क्या क्या स्ट्रक्चर है, कैसे इनका फॉर्मेशन होता है, क्या क्या इनका फंक्शन होता है, इसके बारे में हम आज के लेक्चर में समझेंगे। उसके पहले हम समझेंगे कि आपका जो कार्डियक है, आपका हार्ट, उसमें कौन कौन से साउंड प्रोड्यूस होते हैं, नॉर्मल साउंड आपके क्या है, एबनॉर्मल साउंड क्या है, और कौन सी डिसीज में, कौन सी कंडीशन में आपको एबनॉर्मल साउंड देखने को मिलता है। तो सबसे पहले आ जाता है, जब भी आप हार्ट बीट सुनेंगे, ईच हार्ट बीट के साथ आपका एक एक हार्ट का जो साउंड है वो भी प्रोड्यूस होता है। यदि आप कोई भी पर्सन है, कोई भी व्यक्ति है, कोई पेशेंट है जिसका आप अपर चेस्ट पर कान लगा करके यदि ध्यान से सुनेंगे, बारीकी से सुनेंगे, तो आपको दो साउंड सुनने को मिलते हैं। एक पहले आपको साउंड मिलेगा, फिर थोड़ा सा रुक करके आप देखेंगे वापस से एक साउंड और आपको सुनने को मिलता है, जो कि थोड़ा सा लाउडर होता है एज कंपैरिजन टू आपके फर्स्ट साउंड। तो इस प्रकार से आपको दो साउंड यानी कि आपको टू साउंड सुनने को मिलते हैं। फर्स्ट जो साउंड होता है आपका, उसको हम क्या बोलते हैं, S1 साउंड या आपका लव साउंड। कौन सा साउंड, S1 साउंड, राइट। S1 साउंड जो कि LUVV लव साउंड फर्स्ट हार्ट साउंड होता है, S1 आपका साउंड होता है। देन थोड़ा सा रुकेंगे आप, थोड़ा सा रुक करके आप वापस से सुनेंगे, नॉर्मल ईयर से सुनेंगे। ये आपका जो अपर चेस्ट है, वहाँ पर आप क्या करेंगे, डायफ्राम जो आपका स्टेथोस्कोप का रिसीवर है, डायफ्राम, उसको आप प्लेस करेंगे कार्डियक के अपेक्स पर, और आप कान से यदि ध्यान से सुनेंगे तब भी आपको स्टेथोस्कोप में दो साउंड सुनाई देते हैं। पहला साउंड आता है लव साउंड, जो कि थोड़ा सा हल्का होता है, धीमा का होता है, और थोड़े से रुकने के बाद थोड़ा सा पॉज लेता है। पॉज लेने के बाद जस्ट आपको कुछ समय बाद एक सेकेंड साउंड सुनाई देता है, जो कि एज कंपेरिजन लाउडर साउंड होता है, ज़्यादा तेज साउंड होता है आपके फर्स्ट हार्ट साउंड के, आपके लव साउंड के, जिसने को हमने क्या नाम दिया, डफ साउंड, DUP डफ, है ना। तो फर्स्ट साउंड आता है आपका लव साउंड, LUP लव, और सेकंड आता है आपका DUP डफ या DUP डब, राइट। तो ऐसे करके आपको दो साउंड आपके कार्डियक में, दो साउंड आपके हार्ट में सुनने को मिलते हैं। अभी दोनों साउंड का कब जनरेट होता है, कब ये इनका फॉर्मेशन होता है, उसके बारे में समझेंगे हम। ये दोनों आ जाते हैं आपके नॉर्मल हार्ट साउंड। और एक यहाँ पर एक फैक्ट की बात है, ये बच्चा छोटा रहता है, छोटा जो इन्फेंट बेबी रहता है, जब न्यूबॉर्न रहता है, तो उसके हार्ट में आपको ये मुरमुर का साउंड सुनने को मिलता है। कौन सा साउंड आता है, MUR आपको मुरमुर साउंड सुनने को मिलता है, जो कि है उस समय नॉर्मल हम इसको कंसीडर करते हैं। और जैसे ही बेबी की ग्रोथ होती जाती है, उसकी एज और डेवलपमेंट का साथ ही साथ बढ़ता जाता है, तो ये साउंड धीरे धीरे करके क्या होता है, डिसअपेयर हो जाता है, ये साउंड धीरे धीरे करके हट जाता है। और उसके पहले जो छोटा बेबी रहता है, बच्चा रहता है, उसमें कौन सा मुरमुर साउंड आता है, और हम इसको नॉर्मल साउंड में कंसीडर करते हैं। यदि आप स्टेथोस्कोप से या नॉर्मल आप कान लगा करके देखोगे किसी बेबी के अपर चेस्ट पर, कार्डियक के पास, तो आपको ये साउंड सुनने को मिल जाता है। फिर एक साउंड आता है आपका कंजेस्टिव हार्ट फेलियर में, जो आपकी डिसीज होती है, पल्मोनरी एडिमा में आता है, और पेरिफेरी एडिमा में हम इनके बारे में समझेंगे। फिर हम समझेंगे आर्टरीज के बारे में, आर्टेरियल्स क्या होती हैं, कैपिलरीज क्या, वेन्यूल्स क्या, वेन्स क्या है, इनके कौन कौन सी लेयर है, ट्यूनिका इंटरनल, ट्यूनिका मीडिया, ट्यूनिका एक्सटर्नल, ट्यूनिका मस्कुलर आर्टरीज। तो इसके बारे में हम समझने वाले हैं। यदि आप केयरफुली ध्यान से सुनोगे तो नॉर्मल एयर से भी, नॉर्मल कान से आपको हार्ट साउंड सुनाई देता है। फर्स्ट साउंड आप यदि ध्यान से गौर से सुनोगे तो आपको हल्का सा साउंड सुनाई देता है। फिर थोड़ा सा आपको क्या होता है, आपको थोड़ा सा बीच में गैप आएगा बिटवीन, उसके बाद फिर आपको सेकंड साउंड सुनाई देगा, जो साउंड आपका एज कंपेरिजन टू फर्स्ट साउंड से लाउडर होता है, आपका तेज साउंड होता है ना, जिसको हम क्या बोलते हैं, सेकंड साउंड ऑफ द हार्ट। लव is the longer duration and produced by the closing of bicuspid and tricuspid valve। जो आपका लव का साउंड होता है वो आपका कब प्रोड्यूस होता है,
जब आपका बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड बॉल उनका क्लोजिंग होता है उस दौरान जो साउंड प्रोड्यूस होता है, साउंड जनरेट होता है, वो आपका कौन सा साउंड होता है? लब का साउंड। कब? बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड, बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड, ये दोनों बॉल जब क्लोज होते हैं, आपका ब्लड वेसल्स में आपका ब्लड का फ्लो होता है, जैसे आपके कार्डियक ने पंप किया, पंप करने के बाद बाल ओपन होते हैं, ओपन होने के बाद आपके किधर आ जाता है? आपका जो वेंट्रिकल्स है, वेंट्रिकल्स में आपका बोथ एट्रियम से ब्लड का फिलिंग होने लगता है, बोथ वेंट्रिकल। जैसे ये फिलिंग कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद क्या होता है? आपके जो एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व है, आपका बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वाल्व है, उनका क्या होता है? क्लोज हो जाते हैं, वो बंद हो जाते हैं। तो जैसे ही वो बंद होते हैं, उनमें देखा हमने कि भाई इस तरीके से वॉल्व होता है, तो जैसे ये बंद होता है तो जो साउंड जनरेट होता है, साउंड प्रोड्यूस होता है, वो कौन सा साउंड होता है स्टूडेंट? लब का साउंड, LUVV लब। उसके बाद आता है आपका डब का साउंड। अब डब का साउंड कब प्रोड्यूस होता है? डब साउंड इज द शॉर्टर ड्यूरेशन, ये जो साउंड है शॉर्ट ड्यूरेशन का होता है, शार्प एंड हाई पिच होता है। कैसा होता है? शार्प होता है एकदम और हाई पिच होता है। ड्यूरेशन की बात करें तो ये कैसा होता है? शॉर्ट ड्यूरेशन होता है और हाई पिच होता है, स्ट्रॉन्ग साउंड होता है, ठीक है, एज कंपेरिजन टू आपके फर्स्ट साउंड, and produced by the closing of semilunar valve when ventricle come into the phase of relaxation toward the termination of ventricular diastole। अब क्या होता है? वेंट्रिकल्स आपके रिलैक्सेशन के पोजीशन में आ जाते हैं। जब वेंट्रिकल्स आपके बहुत रिलैक्स करते हैं, तब आपका जो साउंड प्रोड्यूस होता है। और आपका जो सेमीलूनर वॉल्व है, सेमीलूनर वॉल्व मतलब आपके आर्टरीज के जो वॉल्व है, उसका जब क्लोज होता है, तब कौन सा आपको प्रोड्यूस होता है साउंड? DUP डफ, डफ का साउंड आपका प्रोड्यूस होता है एट द टाइम ऑफ, जब आपका सेमीलूनर, हमने देखा कि सेमीलूनर हमारा जो वॉल्व होता है, उसका जब क्लोज होता है, तब कौन सा साउंड प्रोड्यूस होता है? DUP डफ। Ventricle comes into the phase of relaxation toward the termination of ventricle diastole. Any damage of the heart valve change the quality of sound. For example, heart murmur is disease caused by the semilunar valve and result of dove is change डब्स, इस तरीके का। हाँ, अब यहाँ पर क्या बता रहे हैं? यदि कोई भी आपको चेंजेस हो रहा है आपके हार्ट के जो वॉल्व है, उसमें आपको स्टेनोसिस वगैरह हो गया, आपका हार्ट वॉल्व वो प्रॉपर तरीके से क्लोज नहीं हो पा रहा है, कोई भी डिसऑर्डर या कोई भी डिसीज हो गई है, तो आपके कार्डियक में, आपके हार्ट में साउंड चेंजेस देखने को मिलता है। वो साउंड कौन सा होता है? आपका मुरमुर साउंड। कौन सा साउंड होता है? मुरमुर साउंड। तो अब जैसे आपने देखा कि भाई डब का साउंड आ रहा था, DUP डब, तो ये कैसा आएगा? डब, इस तरीके का साउंड आएगा, ठीक है। SHH, जैसे कि एक वो नाटक, पहले एक हम बचपन में छोटे थे तो एक हम सीरियल देख रहे थे, कौन सा? फिर कोई है विकराल घबराल हो गया, है ना? तो वो भूत वाला सीरियल आता है, उसमें क्या बोलते? फिर कोई है, तो ऐसा इसमें साउंड आएगा डब, इस तरीके का आपका साउंड आता है ना, थोड़ा सा। तो इसको ये क्या होगा? आपका नॉर्मल, सॉरी आपका एबनॉर्मल साउंड हो गया। और ये साउंड आपको कब प्रोड्यूस होगा? जब आपके सेमीलूनर वॉल्व पे उसमें किसी प्रकार का डिफेक्टिव हो या उसको कोई भी डिफॉर्मिटी हो जाती है, तब ये वाला साउंड प्रोड्यूस होता है। कौन सा? सेमीलूनर वॉल्व में डिफॉर्मिटी या डिफेक्टिव होने की वजह से। डिफेक्टिव ऑफ सेमीलूनर वॉल्व, राइट। तो अभी हमने समझा कि आपका जो डब का साउंड है वो कब रिलीज हो रहा है, सॉरी लब का साउंड है, इसको हमने क्या बोला? फर्स्ट हार्ट साउंड बोला। और फर्स्ट हार्ट साउंड को हमने क्या बोला? लब का साउंड, LUV लब और फर्स्ट हार्ट साउंड।
वाइल अदर दूसरा सेकेंड हार्ड साउंड है वो यूपी डफ, और ये कब होता है, और डफ साउंड ऑफ द हार्ड लव साउंड इज द लॉन्गर ड्यूरेशन एंड प्रोड्यूस बाय द क्लोजिंग ऑफ बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व। लब का साउंड होता है, इसका ड्यूरेशन लॉन्गर होता है और आपके बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व एक क्लोज होते हैं जब ये साउंड प्रोड्यूस होता है। डब का साउंड है जो आपका सेकंड साउंड है, शॉर्ट होता है, हाई पिच साउंड होता है, स्ट्रॉन्ग साउंड होता है, और एक कब प्रोड्यूस होता है जब आपका सेमी लूनर वॉल्व है, सेमी लूनर आपका एरोटिक हो गया, आपका पल्मोनरी वॉल्व है, जैसे ही आपका सेमी लूनर वॉल्व क्लोज होता है एट द टाइम आपका जो सेकंड साउंड प्रोड्यूस होता है। सेकंड साउंड कौन सा प्रोड्यूस होता है आपका, डीओपी डब। और ये जब भी नॉर्मल होता है आपका डब का साउंड या आपका लब का साउंड। यदि आपका कोई भी जो आपके वेंट्रिकल्स है उसमें यदि आपका एट्रियम और ए बी जो आपका वाल्व है, आपका बाइकस्पिड या ट्राइकस्पिड वाल्व है, उसमें कोई भी यदि आपको डिफेक्टिव हो रहा है, इसमें बाइकस्पिड में, बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड, इसमें यदि कोई भी चेंजेस हो रहा है, कोई भी इसमें डिफेक्टिव हो रहा है, तो जो साउंड प्रोड्यूस होता है वो कौन सा होता है, मुरमुर। कौन सा साउंड होता है, मुरमुर। और जो सेकंड साउंड होता है आपका जब सेमी लूनर वॉल्व में कोई भी डिफेक्टिव है, सेमी लूनर वॉल्व डिफेक्टिव, तो कौन सा साउंड प्रोड्यूस होगा आपका, लब, लब, इस तरीके का आपका साउंड प्रोड्यूस होता है, राइट। तो ये तो हमने इसका नॉर्मल और एबनॉर्मल साउंड के बारे में समझा। जब आपकी ईच हार्ट बीट फॉर्मेशन होती तब उसी टाइम पर आपका ये साउंड आपको सुनने को मिलता है। और इसके बारे में हमने समझा कि ये एक आपका हार्ट साउंड होता है, दो आपका S1 साउंड होता है जो कि आपका लब का साउंड होता है, S2 साउंड होता है जो कि आपका डब साउंड होता है। और यदि आप नॉर्मल पर्सन है उसकी चेस्ट के अपर पार्ट पर जिधर आपका कार्डियक है वहाँ पर यदि कान लगा करके ध्यान से सुनोगे, ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो आपको ये दोनों साउंड वहाँ पर आपको सुनने को मिलते हैं। पहले आपको लब का साउंड सुनने को मिलेगा, फिर थोड़ा सा रुक करके बिटवीन बीच में पॉज रहेगा, और सेकेंड आपको साउंड सुनाई देगा जो कि आपका डब का साउंड होगा, डब का साउंड होगा। और आपके एज कंपेरिजन फर्स्ट साउंड से सेकेंड साउंड आपका जो है शॉर्ट ड्यूरेशन होगा और स्ट्रॉन्ग होगा और हाई पिच साउंड होगा, और फर्स्ट वाला लॉन्ग होगा और लो पिच आपका साउंड होगा। या दूसरी आप ऐसे भी चेक कर सकते हैं, आप एक स्टेथोस्कोप लेना है, उसको कान में लगाइए, उसके बाद दोनों साइड उसका जो डायफ्राम होता है आपका रिसीवर वहाँ आप उसे चेस्ट पर कार्डियक पे लगाएंगे तब भी आपको ये साउंड सुनने को मिलता है। ये ईच हार्ट बीट के साथ ही दोनों साउंड जनरेट होते हैं। फिर हमने देखा कि आपका मुरमुर साउंड यदि क्या होता है, कैसा साउंड आएगा आपका मुरमुर। ये मुरमुर इज एन एबनॉर्मल साउंड कंसिस्टिंग ऑफ द क्लिकिंग टाइप का आएगा, जैसे घुर होना या कुछ होना, रसिंग जैसे एकदम से पानी बहता है या कुछ होता है वैसा रसिंग हो जाएगा। गर्गलिंग जैसे हम गर्गल करते हैं, नॉइस होता है। तो इस तरीके से थोड़ा सा आपका जो साउंड है वो एबनॉर्मल आपको सुनने को मिलेगा। और गर्गलिंग साउंड दैट इज हियर बिफोर बिटवीन एंड आफ्टर द नॉर्मल हार्ट साउंड और दैट में मास्क द नॉर्मल हार्ट साउंड। और दूसरा क्या हो सकता है, आपको नॉर्मल हार्ट साउंड जो आप हार्ट साउंड सुन रहे हैं उसके पहले आपको कैसा क्लिकिंग साउंड मिलेगा, रसिंग, गर्गलिंग, नॉइस, है ना। क्लिकिंग ऐसे कुछ ऐसा टिक टिक इस तरीके से, गर्गलिंग जैसे कि हम गार्गल करते हैं, रसिंग। तो इस तरीके से आपको अलग अलग टाइप के एबनॉर्मल साउंड सुनने को मिलेंगे आपको नॉर्मल साउंड सुनने से पहले। क्लिकिंग, गर्गलिंग,
और रसिंग और रसिंग, ये आपको तीन साउंड सुनने को मिलते हैं नॉर्मल साउंड आने से पहले। ये तीन साउंड आपको इसमें जनरेट हो जाते हैं, राइट। The heart murmur are extremely common in the children between age 2 and 4। अब इसमें क्या होता है कि जो आपका मुरमुर साउंड है वो आपका नॉर्मल होता है कब, जब आपके जो बेबी है छोटा उसकी एज कितने से 2 to 4 है, 2 से यदि 4 साल की उसकी एज है तो आपको ये मुरमुर साउंड वहाँ पर इजिली सुनने को मिल जाता है, ठीक है। तो इसको हम नॉर्मल नहीं बोलेंगे इस तरीके का, क्योंकि उनका जो कार्डियक है वो पूरी तरीके से डेवलप नहीं हुआ होता है, उस समय डेवलपमेंट स्टेज में होता है, तो प्रॉपर तरीके से जो साउंड है वो जनरेट नहीं हो पाता है उस समय, तो हम इसको नॉर्मल साउंड बोलते हैं। आल्सो सम ऑफ द मुरमुर इन एडल्ट, और कुछ साउंड ये होते हैं सम ऑफ द एडल्ट पेशेंट में, एडल्ट पर्सन में भी ये आपको देखने को मिलता है, पर यदि एडल्ट में ये साउंड है तो हम उसको नॉर्मल में कंसिडर नहीं करते, वो हमारा एबनॉर्मल में, डिफेक्टिव में या डिसीज के अंदर हमारा आ जाता है, राइट। तो इस तरीके से क्या होता है, ये आपका एबनॉर्मल साउंड में आ जाता है, फिर आपको कार्डियोलॉजिस्ट जो डॉक्टर है उनसे आपको कंसल्ट करना होता है। या तो फिर एक कब हो सकता है जब आपका जो वॉल्व है एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व है, बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड वॉल्व है, वो पूरी तरीके से आपका ओपन है, या फिर पूरी तरीके से ओपन तो है पर वहाँ पर क्या है स्टेनोसिस हो गया, जिसकी वजह से वो प्रॉपर तरीके से क्लोज नहीं कर पा रहा है। स्टेनोसिस वगैरह होना मतलब वहाँ की जो हमने देखा कि वहाँ की जो मसल्स है टिश्यू है वहाँ पर क्या हो जाना, नेक्रोसिस हो जाना, प्रॉपर तरीके से वहाँ पर ऑक्सीजन वगैरह की सप्लाई नहीं हो पाना, उसको न्यूट्रिएंट वगैरह नहीं मिल पाना, जिसकी वजह से क्या होना, जिस हिसाब से उसका जो नॉर्मल फंक्शनिंग था, ओपनिंग और क्लोजिंग थी, वो प्रॉपर तरीके से अपना वर्क नहीं कर पाना, है ना। इधर क्या हो गया, लैक ऑफ ऑक्सीजन, लैक ऑफ O2 वगैरह प्रॉपर तरीके से नहीं मिल पाना, है ना। तो ये क्या हो जाता है, नेक्रोस हो जाता है, उसका जो ओपनिंग और क्लोजिंग है वो प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता है। प्रॉपर तरीके से आपका बॉल्व जो है ओपन तो है, पर वो क्या बोलना चाहिए, वो पूरी तरीके से ओपन नहीं है, जितने तरीके से ब्लड का अमाउंट फ्लो होना चाहिए था उतना वहाँ से ब्लड क्या होता है पास नहीं हो पाता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, नेक्रोसिस। ओके, है ना, वहाँ की जो टिश्यू और सेल्स है उनका डेड वगैरह हो जाता है, इसकी वजह से वो नेक्रोस हो जाता है। For example, mitral stenosis produce murmur during the relaxation period between S2 and next S1. Incomplete heart valve or contrast causes murmur sound appear when valve should be fully closed but not, thus murmur due to the mitral incompetence occur during ventricle systole between S1 and S2। अब हार्ट आपका फुल क्लोज तो हो गया है, तो स्टेनोसिस होने की वजह से उसका जो फंक्शन है वो प्रॉपर तरीके से नहीं हो पा रहा है, तो इसकी वजह से आपका जो साउंड जनरेट होता है वो आपका मुरमुर साउंड होता है। फिर नेक्स्ट हम यहाँ पर टर्म देखेंगे, डिसऑर्डर देखेंगे, वो आपका कंजेस्टिव हार्ट फेल्यूर, CHF। अब ये क्या होता है, the congestive heart failure, there is a loss of pumping efficiency by the heart, cause CHF include coronary artery disease, congenital heart defect, long-term high blood pressure, which increase the after which increase the afterload myocardial disease, congenital defect, long-term congenital defect, long-term high blood pressure, which means increase the afterload myocardial infarction and heart valve disorder। CHF क्या, लॉस ऑफ
pumping efficiency by the heart. कॉजेस, इसका क्या कारण हो सकता है, क्यों होता है? कॉजेस में हम क्या देखेंगे? इंक्लूड कोरोनरी आर्टरी डिसीज, CAD, कोरोनरी आर्टरी डिसीज, congenital heart defect, congenital heart defect, long term high blood pressure, long term high blood pressure, which increase after load, which increase after load, myocardial infarction and heart valve disorder, MI, myocardial infarction, myocardial infarction, MI है ना, और हार्ट वॉल्व डिसऑर्डर। तो ये जो डिसीज है, यदि ये आपको एसोसिएटेड है इससे, तब आपका क्या होता है, कार्डियक का जो CHF है ना, CHF इन शॉर्ट इसको हम क्या बोलते हैं, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर है ना। तो कंजेस्टिव हार्ट फेलियर ये आपको किस कंडीशन में देखने को मिलता है, क्या क्या रीजन होंगे? CAD कोरोनरी, यदि आपको RT डिसीज है तब आपको CHF कंजेस्टिव हार्ट फेलियर हो सकता है। कॉन्जेनाइटल हार्ट डिसीज है, कॉन्जेनाइटल आपको बाय बर्थ से कोई भी आपके हार्ट में डिफेक्ट है, जैसे कि आपका हार्ट वॉल्व भी प्रॉपर तरीके से फॉर्मेशन नहीं हो पाया हो, सेमिलूनर वॉल्व का प्रॉपर तरीके से फॉर्मेशन नहीं हो पाया हो, तो इस कंडीशन में भी आपको ये देखने को मिल जाता है ना। पहले ऑफ हार्ट इसको ऐसा कुछ डिसीज होती है, तो उसमें कॉन्जेनाइटल है, बाय बर्थ से जब बेबी का जन्म होता है तभी उसका माँ के गर्भ से ही, मतलब आपका यूट्रस से जो डेवलपमेंट होता है, तभी उसका जो कार्डियक के वॉल्व है वो प्रॉपर तरीके से क्या होते हैं, डेवलप नहीं हो पाते, जिसमें क्या होता है, आपका जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो आपस में चेम्बर में मिक्स होता रहता है, जितने अमाउंट में जाना चाहिए, जितना उसका टाइम ड्यूरेशन है, जितना अमाउंट में नहीं जाके वो अल्ट्रेशन उसमें डिफेक्ट आ जाता है ना। फेलोप्ट हार्ट डिसीज इसको बोलते हैं, आप इसको सर्च कर लीजिएगा एक बार, राइट। तो इस तरीके से होता है। फिर आता है लॉन्ग टर्म ब्लड प्रेशर, यदि आपको ब्लड प्रेशर लंबे समय से, तो ऑब्वियसली बात है ब्लड का प्रेशर ज़्यादा है तो आपका अफेक्ट वो आपके वॉल्व पर डालते ही है। फिर विच इंक्रीज आफ्टर लोड, आफ्टर लोड के बाद क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है MI मायोकार्डियल इन्फेक्शन, मतलब कि आपकी जो मायोकार्डियल मसल्स है, आपकी कार्डियक की मसल्स है, उसमें प्रॉपर उसका फंक्शनिंग नहीं होना, उसमें इन्फ्रैक्ट वगैरह हो जाना, आपका ऑक्सीजन वगैरह प्रॉपर नहीं मिल पाना, उसको न्यूट्रिएंट नहीं मिल पाना, उसकी वजह से हार्ट वॉल्व डिसऑर्डर, कोई भी आपका हार्ट के वॉल्व में डिसऑर्डर है जिसकी वजह से आपका कंजस्टेड हो जाता है आपका ब्लड, इसमें क्या करता है आपका CHF में लॉस ऑफ पंपिंग इफिशियंसी बाय द हार्ट, आपकी जो पंपिंग की इफिशियंसी है, जितने अमाउंट में ब्लड का वो जिस कैपेसिटी से जिस टाइम ड्यूरेशन में पंप करना चाहिए था, जितना वॉल्यूम में, उतना वो आपका ब्लड का पंपिंग नहीं कर पाता है, उसमें आपको एबनॉर्मलिटी आ जाती। इट इज नोन एज द, या इट इज कॉल्ड द CHF कंजेस्टिव हार्ट फेलियर। ओके,
फिर कुछ टर्म और आ जाती है जिसकी वजह से भी आपको ये हो जाता है, जैसे कि हो गया आपका पल्मोनरी एडिमा, हो गया पेरिफेरल एडिमा। If the left ventricle fell, if the left ventricle fell, first blood block up in the lungs and causes pulmonary edema, causing suffocation in if left untreated. If the right ventricle fall, rest blood back up in the systematic vein, and over time the kidney cause the increase in the blood volume. The result peripheral edema, usually the most noticeable in the feet and ankle। जो आपकी पल्मोनरी वेन है उसमें एडिमा हो जाना, जिसकी वजह से आपका क्या होता है, ब्लड का जितने अमाउंट में आपको बोथ लंग्स में जाना चाहिए 125 ml, कुछ हमने इसमें देखा था, सॉरी 70 ml, तो 70 ml आपका लंग्स में नहीं जाने की वजह से, एडिमा होने की वजह से कम अमाउंट में या इनसफिशियंट अमाउंट में जा रहा है, या प्रेशर वहाँ पर ज़्यादा एडजस्ट करने की ज़रूरत हो रही है, या हो सकता है आपका पेरिफेरल एडिमा हो गया। एडिमा मतलब आपकी जो ब्लड वेसल्स है उसमें बीच में इस तरीके का होगा, तो ये क्या होगा, आपका ब्लड का जिस अमाउंट में सर्कुलेशन होना था उतने अमाउंट में वो ब्लड आपका वहाँ पर सर्कुलेट नहीं हो पाना, तो इस रीजन की वजह से भी ये कॉज हो जाता है, राइट। तो कुछ यूअर ओन टिप्स पर हमारी टर्म है उनको हम समझ लेते हैं। कार्डियक साइकिल, द कार्डियक साइकिल कंसिस्ट ऑफ द सिस्टोल कॉन्ट्रैक्शन एंड डायसिस्टोल रिलैक्सेशन बोथ atria as well as ventricles with the average heartbeat 75 beat per minute. A complete cardiac cycle requires 0.8 सेकेंड। कार्डियक साइकिल का बताया है क्या होता है। कार्डियक साइकिल कंसिस्ट ऑफ सिस्टोल मतलब कॉन्ट्रैक्शन एंड डायसिस्टोल मीन्स रिलैक्सेशन बोथ एट्रियम एज वेल एज बोथ वेंट्रिकल, बोथ वेंट्रिकल और बोथ आपके एट्रियम का जो रिलैक्सेशन और कॉन्ट्रैक्शन होता है, और जो कि हमारा होता है कितने टाइम में 0. एवरेज, और उस दौरान जो एवरेज हार्ट बीट का फॉर्म होता है, एवरेज हार्ट बीट बनती है 75 बीट पर मिनट। कंप्लीट कार्डियक साइकिल इसको पूरे को रिक्वायरमेंट होती है 0.8 सेकेंड की, इसको हम क्या बोलते हैं, कार्डियक साइकिल। फिर अगला आ जाता है द फेसेस ऑफ द कार्डियक साइकिल। फर्स्ट फेस होता है आपका आर्टेरियल सिस्टोल, सेकेंड होता है वेंट्रिकल सिस्टोल एंड थर्ड फेस होता है रिलैक्सेशन पीरियड। S1 द फर्स्ट साउंड डब, S1 फर्स्ट साउंड फर्स्ट हार्ट साउंड होता है, DUBB डब साउंड होता है। इज कॉज्ड बाय द ट्यूब्यूलेंस एसोसिएटेड विद द क्लोजिंग ऑफ AV वॉल्व। आर्टियोवेंट्रिकुलर वॉल्व के क्लोज होने की वजह से जो साउंड जनरेट होता है वो आपका कौन सा लब साउंड होता है, आपका फर्स्ट हार्ट साउंड होता है। सेकेंड हार्ट साउंड जो आपका होता है DUP डब साउंड होता है, कॉज्ड बाय द ट्यूबरकुलेंस एसोसिएटेड विद द सेमिलूनर वॉल्व क्लोज, राइट। तो ये हमने इसके बारे में समझा, और इसके बाद हम देखेंगे स्ट्रक्चर एंड फंक्शन ऑफ द ब्लड वेसल्स।